ये हमारा ये सारा आइटम बल्क डिस्पैच हो रहा है बिहार। ये हमारा फ्लड लाइट है 20 पीस, जो कि हैवी वाला हमारा आया हुआ है। ये आप हमें डीएम करके इसका रेट वगैरह चेक कर सकते हैं। डायमंड लेंस में आया हुआ है, देख लीजिए। और ये हमारा वीएमजी का ट्यूब है 4 फीट का। ये 1 कार्टून। बीडी प्लस है हमारा 3 कार्टून। और 10 पीस हमारा इवॉक का 150 वाट का फ्लड लाइट है। और एलेक्स का सीओबी है हमारा 8 पीस का कार्टून है। ये 2 कार्टून है 16 पीस। और ये हमारा 70 वाट का जो सीओबी है क्लियर का 12 पीस ये। और ये हमारा 8 mm का पिक्सल है 100 पीस करके, रेड, ब्लू और वार्म कलर। तो ये सारा माल जा रहा है बिहार। आपको भी ऑर्डर करना है तो नीचे दिए गए नंबर पे का संपर्क करें।